हेलो गाइस। सो आज मैं आपको बताऊंगा कि अगर आपके हॉर्न प्रॉपरली नहीं चल रहे हैं तो उनको प्रॉपरली कैसे चलाना है। मतलब साउंड नहीं आ रही है उनकी अच्छे से, तो उसका जो मेन रीज़न होता है वो वायरिंग होती है। अगर आप हल्की वायर्स को यूज़ करेंगे तो वो अच्छे से वर्क नहीं करेगा। जैसे कि आपको दिखाता हूँ, ये मेरा एक सिंपल हॉर्न है और अगर मैं इस स्विच को दूसरी साइड करता हूँ, ये आप आवाज़ सुन सकते हैं। तो इस तरह की साउंड आ रही है क्योंकि इसमें जो वायर्स हैं वो उस हॉर्न का लोड नहीं उठा पा रहे हैं। तो उसको आज हम सॉल्यूशन निकालेंगे। तो अभी सबसे पहले हम इसको ओपन कर लेते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, इसको मैंने ओपन कर लिया है और इसके अंदर ये जो जे वाली वायर्स है ना, इसको देखो अभी हीट भी हो गई हैं क्योंकि मैं इसको चलाने की कोशिश कर रहा था। ये जो आवाज़ सुनता हूँ, ये बिल्कुल वायरस का जो नुकसान है। तो सबसे पहले हम इनको रिप्लेस करेंगे हाई क्वालिटी वायर्स के साथ। और ये तो बहुत ही ज़्यादा हीट हो गई है, तो उससे आपके मतलब स्कूटी में ख़राबी भी आ सकती है, इसलिए हम इसमें एक अच्छी क्वालिटी वायर्स का यूज़ करते हैं और इससे हमारी साउंड भी बेस्ट आएगी। तो अभी आप देख सकते हैं, मैंने ये सारी वायरिंग, ये देख सकते हैं थिक वायरिंग की है। और ये यहाँ तक ये सारी थिक वायरिंग, कहीं पे भी आपको दूसरी वायरिंग नहीं दिखेगी। और जो पहले वाली वायर्स थी उसकी थिकनेस और इसकी थिकनेस में फ़र्क देख सकते हैं आप। इसलिए अभी आप इस हॉर्न की आवाज़ सुनेंगे ना, अभी कोई भी स्टार्ट नहीं है स्कूटी, ये आप सुन सकते हैं। ये जब आप नेक्स्ट टाइम अपना हॉर्न फिट करवाने जाएंगे किसी भी मैकेनिक से, तो हमेशा थिक वायर्स का यूज़ करें ताकि आपको ऐसी कभी भी प्रॉब्लम नहीं आए। थैंक यू फॉर वॉचिंग माई वीडियो।